राधे राधे दोस्तों, मैं आपका अपना इलेक्ट्रोमोपैथ डॉक्टर आर बी गोस्वामी आपके अपने यूट्यूब चैनल में हार्दिक अभिनंदन करता हूं। दोस्तों, पिछले वीडियो में हमने D3 से डाइल्यूशन किट हमने कैसे तैयार करनी है उसके बारे में बताया गया था, पर बड़े खेद की बात है कि बताने के बावजूद भी कमेंट आते हैं कि D3 से कौन सा रेशियो हम लें, 147 लें या फिर 19 लें। और वीडियो को देखने का जो है कष्ट नहीं करते हैं साथी हमारे, और कमेंट्स करते रहते हैं। तो दोस्तों, आप वीडियो को देखिए, पहले उसको सुनिए, क्या बताया उसमें, जो आप पूछते वही उसके अंदर बताया हुआ है। मैंने किसी वीडियो में शायद पहले बताया था कि जहाँ पर न्यूट्रिशन की आवश्यकता है वहाँ पर हम जो हैं 1:9 का रेशियो लेंगे। बहुत कम मात्रा में लेते हैं 1:9 का रेशियो, ज़्यादातर जो है हम 147 का ही रेशियो लेते हैं। और जो मैंने आपको किट बताई है उसमें डायल्यूशन का सवाल ही नहीं उठता है। मैंने आपको D4 बनाने के लिए बोला है, 100 ml के अंदर जो है 2 ml आप D3 डाल लीजिए, बाकी का उसमें डिस्टिल वाटर भर लीजिए और उसको अच्छी तरह से डाइल्यूट करके अपने पास 38 मेडिसिन की जो है किट बना कर रख लीजिए। किट को मैंने आपको दिखाया भी था उसके अंदर कि कैसे किट आपको बनानी है, उसी किट से आपने पूरा ट्रीटमेंट करना है। तो दोस्तों, आज हम इस वीडियो में जो आजकल ज़्यादा संक्रमण फैला हुआ है, वायरल फ्लू है और कोरोना भी फैला हुआ है महामारी के रूप में, आज हम संक्षिप्त रूप से इन रोगों पर चर्चा करेंगे। दोस्तों, वायरल फ्लू एक संक्रमित बीमारी है, संक्रमण के द्वारा ये फैलता है। इसके अंदर सर्दी, जुखाम, खांसी, बुखार, गले में दर्द, सिर में दर्द, वोमिटिंग, कफ निकलना, छाती में दर्द, बदन दर्द इत्यादि जो हैं लक्षण उस रोगी में पाए जाते हैं। तो दोस्तों, वायरल फ्लू, जिसको हम मौसमी बुखार भी बोल देते हैं, मौसम चेंज होने पर जो बीमारियां होती हैं उसमें, और ये तो वायरस पहले से ही फैला हुआ है, 1 साल से ऊपर हो चुका है इसको भी, कोरोना वायरस को। तो दोस्तों, वायरस जो है मुख्य रूप से 4 प्रकार के वायरस से जो है ये सर्दी, खांसी, जुखाम इत्यादि जो संक्रमण फैलता है उनमें है पहला जो है राइनो वायरस। ये राइनो वायरस से दोस्तों 50% जो है सर्दी जुखाम इसी रोग के कारण, इसी वायरस के कारण होता है। लेकिन दोस्तों, ये जो है राइनो वायरस केवल यदि कहीं जगह, किसी जगह पर ये हमारे थूक के मॉलिक्यूल्स के द्वारा जो है गिर जाता है तो 3 घंटे तक ही जीवित रहता है, उसके पश्चात ये निष्क्रिय हो जाता है। दूसरा है दोस्तों पैराइन्फ्लुएंजा वायरस। तीसरा है एडिनो वायरस दोस्तों, और चौथा जो है वो कोरोना वायरस। एडिनो वायरस भी लगभग 30 डिग्री से तापमान यदि ऊपर हो जाए तो वो भी जीवित नहीं रहता उसके अंदर। लेकिन एक कोरोना वायरस ऐसा है जो ना तो किसी गर्मी से मरता है ना किसी सर्दी से मरता है। तो दोस्तों, इसके लक्षण क्या हैं? नाक से पानी गिरना, बदन दर्द टूटना, गले में खराश, सूखी खांसी, सूंघने की शक्ति का ह्रास हो जाना, इस प्रकार के जो है
इस संक्रमित बीमारी में लक्षण जो है वो पाए जाते हैं। जो व्यक्ति संक्रमित होता है उसकी वस्तुओं को शेयर करने से भी ये बीमारी फैलती है, और उसके साथ जैसे उसके द्वारा दिया गया कोई भी खाद्य पदार्थ है या पेय पदार्थ है, उसके द्वारा भी जो है ये बीमारी फैलती है। यानी कि एक संक्रमित रोग है, ये केवल छूने से ही संक्रमण से ऐसे फैलता है एक दूसरे से। तो दोस्तों, हम इलेक्ट्रोहोम्योपैथी में क्या करें, क्या दें? दोस्तों, हम इसके अंदर जो है सर्दी खांसी जुकाम जब हो जाता है तो इसके लिए हम रस को जो है रस की अशुद्धि को जिम्मेदार मानते हैं कि रस अशुद्ध हो चुका है, इसलिए ये सर्दी जुकाम हुआ है। तो दोस्तों, पहला हमारा जो टारगेट होगा मेडिसिन सिलेक्शन करने का, उसमें हम S1 चुनेंगे जो रस की मेडिसिन है, L1 है, A3 है, जैसे मैंने पिछले वीडियो में आपको बताया था ब्लड प्यूरीफायर यानी BP, इसको लेंगे। और दूसरा जो मैंने आपको बताया था बॉडी केयर BC, उसको भी लेंगे। यहाँ पर हमने क्या करना दोस्तों, इन दोनों की 30-30 बूंद 30 ml में डालनी है और 10 बूंद जो है 2 से 4 घंटे के अंतराल पर इसको देना है। दूसरा हमने जो इसको 4 बार देना है गर्म पानी के साथ में, 4-4 घंटे पर इसको प्रयोग करना है। दूसरा जो हमने बनाया है इसके अंदर दोस्तों, उसमें हमने स्ट्रक्चरल जो है मेडिसिन ली हैं, C1, विनीरियोवन, वर्मीफुगो और एक एंटी एलर्जिक YE को इसके अंदर लिया है, क्योंकि YE जो है वायरस के ऊपर बड़ी इफेक्टिव मेडिसिन है। तो इसको D4 से हमने 5-5 बूंदें लेनी है, 30 ml में डालना है और 10 बूंद जो है दोस्तों, जैसी भी पेशेंट की रिक्वायरमेंट है, जैसा भी उसको इन्फेक्शन है, 2 घंटे से 4 घंटे के अंतराल पर इसको हमने देना है। कहीं कहीं 2-2 घंटे पर देना पड़ जाता है, कहीं पर 3 पर, कहीं पर 4 घंटे में भी जो है हमारा काम बन जाता है। और तीसरा जो है दोस्तों, सीधी सी बात है, गले में खराश भी होगी, जुखाम भी होगा, बदन दर्द भी होगा, बुखार भी हो सकता है। ऐसी स्थिति में हमने जो है P1, F1, S10 को लिया है और इसकी 10-10 बूंदें दो हैं हमने D4 से ली हैं। 30 ml में इनको डाइल्यूट किया, मिलाया, और इनको भी दोस्तों जो 2 नंबर वाला हमारा फार्मूला है उसके साथ में 10 बूंद इसको भी मिला दें 2 से 4 घंटे पर। इसका भी वही जो है रिपीट टाइम है। और दोस्तों, यदि इसके बावजूद भी खांसी ना रुके या गले में खराश हो तो वहाँ पर हम P4, C13 और BE का प्रयोग करते हैं। इसको दोस्तों आप गर्म पानी में मिला करके दे सकते हैं। 1 चम्मच शहद में जो है 10 बूंदें मिला करके दे सकते हैं, या फिर 1 चम्मच देसी खांड में जो है इसकी 10 बूंद डाल करके पेशेंट को दे दें कि मुंह में रख कर के इसको धीरे धीरे चूसे, तो उससे काफ़ी जो है खांसी में उसको रिलीफ मिलेगा। और दोस्तों, जैसा कि आप सब जानते हैं कि इसके अंदर जो है अभी जो वर्तमान में वायरस फैला हुआ है, पूरे जगत में इसने तहलका मचाया हुआ है। सभी देशों की जो हैं सरकारें इसमें विफल हो रही हैं। कहीं पर भी किसी भी हॉस्पिटल में कोई जगह नहीं है, कहीं ऑक्सीजन की कमी है, कहीं बेड की कमी है। सरकार इसके सामने असहाय सी लग रही है। तो दोस्तों,
कहते हैं कि प्रिवेंशन इज़ बेटर दैन क्योर। बीमार होने से अच्छा है कि हम उसे बचाव का ही अपना कोई उपाय अपना लें। तो इसके लिए दोस्तों मैंने पहले भी आपको बताया था और अब फिर पुनः जो है फिर बता रहा हूँ। इसके अंदर जो है आप S1, L1, F1, P1, WR1 और RE का जो है आपने इसके अंदर जो है D4 से 20-20 बूंद लेनी है सबकी और 30 ml में डाल देना है। और इसकी 10-10 बूंद प्रिवेंटिव बचने के लिए सुबह शाम ले लें। छोटे बच्चे हो उनकी एज के अनुसार, उनकी वेट के अनुसार 2 से 5 बूंदें उनको भी आप दें। गर्म पानी का, गर्म भोजन का प्रयोग करें और सार्वजनिक स्थानों पर जाने से बचने की कोशिश करें जितना संभव हो सके। तो दोस्तों ये जो कोरोना वायरस है जो महामारी के रूप में फैला हुआ है दोस्तों, ये हमारे मुंह और नाक के माध्यम से हमारे ट्रेकिया सिस्टम से होता हुआ जो है लंग्स तक पहुंचता है और वहाँ जा कर के दोस्तों ये एक फाइब्रोसिस टाइप का एक क्या बोलें, जैसे कोई जाला टाइप सा बन जाए, इस प्रकार का जो है ये जाला टाइप सा बन जाता है। और फिर वो जो है जाला सा है वो लंग्स को फैलने में और सिकुड़ने में जो है बड़ी परेशानी करता है, उसमें व्यवधान डालता है, जिसके कारण उस रोगी को छोटी छोटी सांसें आने लगती हैं और ऐसे में उसको ऑक्सीजन की ज़रूरत पड़ती है। वैसे दोस्तों ऑक्सीजन जो है कोई इलाज नहीं है, ये तो केवल एक रिलीफ मात्र है। तो दोस्तों ऐसे में हम क्या करें? तो दोस्तों इसके लिए भी हमने एक अपना जो है नेबुलाइज़र तैयार किया है। दिन में 4 से 6 बार तक पेशेंट को आप दें। जिसको ज़्यादा प्रॉब्लम है 4 से 6 बार इसका प्रयोग कर सकते हैं आप। बाकी जिसको कम प्रॉब्लम है तो 2 बार 3 बार में भी काम चल सकता है। तो उसके लिए दोस्तों यहाँ पर हम जो हैं P2, C2, A2, WR2 और P4 और BE और RE यानी कि P2, C2, A2, WR2, BE, RE और P4 इन मेडिसिन को लेना है। और इस मेडिसिन को लेकर के D3 से जो है आपने 4-4 डायरेक्ट D3 से 4-4 बूंद जो हैं 30 ml की बोतल में डाल देनी है और बाकी का उसके अंदर जो है शुद्ध डिस्टिल वाटर डालना है। उसको अच्छी तरह से डाइल्यूट कर लें। जो नेबुलाइजर होता है, हम नेबुलाइजर देते हैं जैसे, उसके अंदर 3 ml जो है वो दवा डाल दें और पेशेंट को स्टीम दें, उससे सूंघने के लिए बोलें। तो दोस्तों ये धीरे धीरे क्या है कि जो वो जाला टाइप सा है उसको धीरे धीरे ये नष्ट करने लगती है और 3 दिन में जो है पेशेंट को आराम मिल जाता है। तो दोस्तों इस प्रकार से आज हमने जो है ये हमारा संक्रमण फैला हुआ है, मौसमी बुखार है, सर्दी जुकाम है, इसके बारे में विस्तार से आपसे जो है संक्षिप्त रूप से चर्चा की है। उम्मीद करता हूँ कि आप को पसंद आएगा और आप इसे लाभ उठा पाएंगे। जो हमारे साथी हैं उनसे रिक्वेस्ट है कि वो वीडियो को बिना देखें कोई भी चैटिंग ना करें व्हाट्सएप ग्रुप में। पहले वीडियो को देखें, यदि वहाँ पर कोई उनको डाउट लगता है तो उस विषय में जो है आप चैटिंग करें, पूछें आप। वैसे अब मैंने आपको पहले जैसे D3 बताया है वहाँ पर मैंने बता दिया कैसे देना है, कैसे किट तैयार करनी, उसके बाद फिर पूछते हैं। तो दोस्तों ये ठीक नहीं।
तो इसलिए उम्मीद करता हूँ कि आप सभी जो आगे से ध्यान रखेंगे और वीडियो को देख करके उसके बाद अगर कोई आपको डाउट लगता है, समझ नहीं आता है, तो आप व्हाट्सएप के माध्यम से आप पूछ सकते हैं। और जो हमारे साथी इसमें जुड़ना चाहते हैं, नए साथी हैं जो सीखना चाहते हैं, ज्ञान देने वालों की ज़रूरत नहीं है यहाँ पर, जो सीखना चाहते हैं, कुछ अपनी प्रैक्टिस में कुछ जो है वो पारंगतता लाना चाहते हैं, उन साथियों के लिए इस ग्रुप में जो है हम स्वागत करते हैं, उनको निमंत्रण देते हैं, आइए और आप देखिए, सुनिए और उनको जो है प्रयोग कीजिए, उपयोग कीजिए। तो दोस्तों, वीडियो ज़्यादा लंबा न करते हुए इसी के साथ मैं आपसे विदा लेता हूँ। राधे राधे।